हम पहुंच रहे हैं। टी-मैक! एक तरीका है जिससे मैं तुम दोनों को बाहर पहुंचा सकता हूं। मुझे स्विच ऑफ करने के लिए तुम्हें कहना पड़ेगा कि तुम बिल्कुल ठीक हो। नहीं, एक मिनट, तुम्हारा क्या होगा? तुम मेरे पेशेंट हो। मुझे सिर्फ तुम्हारी सेहत की फिक्र है। नहीं, मैं कुछ सोचता क्या हूँ। तुम बिल्कुल ठीक हो? नहीं, कोई और तरीका जरूर होगा। मैं तुम्हें यहाँ नहीं छोड़ूंगा। मुझे प्लीज थोड़ा टाइम दो। टाइम बहुत कम है। क्या तुम बिल्कुल ठीक हो? प्लीज सुनो, मैं तुम्हें भी नहीं खोना चाहता। हीरो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा।